अररिया में लगातार हो रही बारिश के कारण बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। जोकीहाट प्रखंड अंतर्गत कई इलाकों में बाढ़ का पानी घुस गया है। पिछले कई दिनों से हो रही लगातार बारिश से कोसी डैम में पानी का दबाव बढ़ गया है, जिस कारण कोसी डैम से बकरा नदी में पानी छोड़ा गया, जो अब अररिया के कई इलाकों में पानी भर चुका है। जिला मुख्यालय से सिर्फ 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित भांगिया डायवर्सन के ऊपर से पानी बह रहा है, जिस कारण जिला प्रशासन ने बड़ी वाहनों के आवागमन पर रोक लगा दी है। आपको बता दूं कि यह पुल 2017 में आए प्रलयकारी बाढ़ में टूट गया था। आवागमन के लिए जिला प्रशासन ने पुल के बगल से डायवर्सन तो बनवा दिया, लेकिन 2 साल बीत जाने के बाद भी पुल नहीं बनाई या उसकी मरम्मत नहीं की, जिसकी वजह से फिर बाढ़ का पानी आया और डायवर्सन के ऊपर से बहने लगा है। जिला प्रशासन के निर्देशानुसार भंगिया डायवर्सन पर बड़ी वाहनों की रोक लगाने से अररिया जोकीहाट रूट पर आवागमन बाधित हो गई है। सड़क के दोनों तरफ वाहनों की लंबी लंबी कतारें लग गई है। हमारे सहयोगी मेराज खान ने स्थिति का जायजा लिया है और स्थानीय लोगों से बातचीत की है। क्या कुछ वहां की स्थिति है, देखिए। भंगिया पुल, जो ये भंगिया पुल है, 2017 में जब सैलाब आया था उस वक्त ये भंगिया पुल टूट गया था, लेकिन आने जाने के लिए लोगों की सुविधा के लिए डायवर्सन बनाया गया था। इस डायवर्सन का भी हाल देख सकते हैं। अभी सिर्फ 2 या 3 दिन बरसात हुआ है, वर्षा के पानी से और कुछ जो कोसी बैराज से पानी छोड़ा गया उस पानी की वजह से ये डायवर्सन पर भी पानी चढ़ चुका है और लोगों को आने जाने में भी दुश्वारियां हो रही हैं। आने वाले वक्त में जब सैलाब का पानी आएगा इस इलाके में क्या स्थिति होगी, ये बहुत ही भयावह है और इसका अंदाजा लगाना भी बहुत मुश्किल है। यहाँ के लोगों का कहना है कि हर साल इस तरह के हालात से गुजरना पड़ता है, लेकिन प्रशासन का या जनप्रतिनिधि का कोई इस पर ध्यान नहीं होता। 2017 में जब सैलाब आया था उस वक्त भी प्रशासन ने या जनप्रतिनिधि ने लोगों के बचाव के लिए कोई इंतजाम नहीं किया था और आज 2 साल बाद जब 2019 में भी सैलाब आने की आशंका है और वर्षा के पानी की वजह से निचले इलाके में पानी घुस रहे हैं। इस इलाके के आसपास में डुब्बा, तारण, काकन वगैरह में पानी घुस चुका है, गांव में सड़कों पे पानी चढ़ चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी प्रशासन अब तक नींद से बेदार नहीं हुई है। अब देखना यह होगा कि जब पानी एक विकराल रूप ले लेता है 2017 की तरह, जिस वक्त 2017 में सैलाब आया था ये इलाका पूरा डूब गया था, अगर इस तरह की स्थिति दोबारा बनती है तो फिर लोगों के बचाव के लिए प्रशासन के पास कोई इंतजाम नहीं है। और उस वक्त भी जो लोग बचे थे बहुत मुश्किल से अपनी कोशिश करके अपनी जान बचा करके निकले थे। और आज की जो स्थिति है आप देख सकते हैं, ये पहली बारिश है और ये डायवर्सन पर पानी चढ़ना शुरू हो गया है। हमारे पीछे से आप देख सकते हैं जो गाड़ी का आवागमन है उसे भी बंद कर दिया गया है। हाँ, प्रशासन ने थोड़ा सा तत्परता दिखाते हुए बड़े वाहनों पर रोक लगा रखी है। बड़े वाहनों को डायवर्सन से गुजरने के लिए रोक दिया गया, लेकिन छोटे वाहन ये चल रहा है। लेकिन स्थानीय प्रशासन द्वारा कोई भी विकल्प नहीं ढूंढा गया आज तक। जिस जो सामने दिखाई पड़ रहा है आपको भी, आप भी आए हैं, देख रहे होंगे कि क्या विकल्प ढूंढा उन्होंने। इसके लिए आप अपने स्तर से एक जनप्रतिनिधि होने के नाते क्या मदद कर रहे हैं इन ग्रामीणों के लिए सर? भाई जो हमसे बन पड़ती है वो तो मदद करेंगे ही, जो मुझसे बनेगा वो मदद करेंगे। और ग्रामीण आपकी शिकायत कर रहे हैं सर? देखिए, सबसे बड़ी समस्या ये क्षेत्र सीमांचल का जो अपना है, ये बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है। यहाँ लोग बाढ़ के समय में तो इतने आश्वासन देते हैं हमारे नेता, मंत्री, प्रशासन, डीएम साहब की ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन जैसे ही बाढ़ का पानी नीचे उतरा सब आश्वासन पेंडिंग पड़ा रह जाता है और कोई काम जनता के लिए नहीं होता। आज तक ये पुल को टूटे हुए 2 साल होने जा रहा है, आज तक कोई कार्य नहीं शुरू हुआ। डायवर्सन आपका बना, इस डायवर्सन का हाल देखिए जरा सा, कैमरा दिखाइए आप कि इस हाल में क्या होगा। आज गाड़ियां जाम है, प्रशासन को कोई मतलब नहीं है कि पब्लिक किस परिस्थिति में जी रहा है, क्या है नहीं है। ऊपर से अल्लाह और ऊपर वाला जो बारिश हो रही है, लोग खाने को त्रस्त हो जाते हैं। सबसे बड़ी समस्या लोगों का यहाँ ये है आवागमन का। आज आप दोनों तरफ देख सकते हैं कि कितनी गाड़ियां जाम हैं। अभी थोड़ा सा पानी और बढ़ जाए ये डायवर्सन टूट जाएगा। लोग जहाँ के हैं कि एसडीएम साहिबा आकर देखी हुई है इस पुल का, उसी समय हम लोग भी आए। उनका आदेश हुआ कि नहीं 2 सिपाही इधर रखिए, 2 सिपाही उस साइड में रखिए। बड़ी ट्रक को जो लोड है गाड़ी उसको नहीं जाने का आदेश है, इसलिए कि पुल धस जाएगा तो अनहोनी कुछ हो सकता है। सर, ये जो गाड़ी एक जाने वाली है जो किशनगंज या फिर, तो हम नहीं बता सकते हैं, तो वरीय पदाधिकारी के आदेशानुसार हमको काम करना है। जो वरीय पदाधिकारी का आदेश होगा वो हम